बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। आज 8 नवंबर 2020 और इतवार का दिन। बढ़ते हैं आज मौसूल होने वाले व्हाट्सएप मैसेजेस की जानिब। और पहले मैसेज में एक तस्वीर है। ये हंटिंग डॉग या इसको कहते हैं ताज़ी कुत्ता या शिकारी कुत्ता, इसकी तस्वीर है। देखते हैं कि ये कौन साहब इसके बारे में पूछ रहे हैं और क्या मसला है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डॉक्टर साहब क्या हाल है? खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब साजिद अली बात कर रहा हूँ जफरवाल से। डॉक्टर साहब मेरे पास एक ताजी नस्ल का डॉग है। वो पिछले कुछ दिन से थोड़ा सुस्त है और खांसी वगैरह थी उसको थोड़ी जी। तो अचानक उसको ना बाहर शिकार के लिए लेके गए हैं। तो वापसी जब आया तो जब से तो वो थोड़ा सा सांस उसकी ना प्रॉब्लम कर रहे हैं। मतलब सांस फूली है उसकी। तो खाने पीने में मरीज सुस्त हो गया और सांस उसकी जो है ना वो सांस बराबर हो रही। अच्छा। अक्सर मुंह खोल के सांस ही लेता है। तो पहले की तरह नहीं मतलब है ना। तो उसके लिए कोई रहनुमाई फरमा दे। हाँ तो मेरी जान, फिक्र वाली कोई बात नहीं, इंशाल्लाह ताला ये ठीक हो जाएगा। इस कफ को कहते हैं कैनल कफ। ये हमें अमूमन ये जो हंटिंग डॉग्स है ना, ये जो ताज़ी डॉग आपने कहा नस्ल का, ये ताज़ी कुत्ते जो शिकारी कुत्ते हैं, जब इनको बाहर हम लेके जाते हैं ना, तो ये डस्ट की वजह से और वहाँ पोलन्स होते हैं जिनकी वजह से इनको एलर्जी भी हो जाती है। और इसके अलावा ये है कि ये इसको कैनल कफ कहा जाता है। फिक्र वाली कोई बात नहीं, इसको किसी के कहने पे खामखा इंजेक्शंस वगैरह या कोई ऐसी अद्वियात नहीं देनी कि जिससे इसको नुकसान हो। इंशाल्लाह ताला 10-12 दिन के अंदर अंदर वैसे भी ठीक होना चाहिए इसको। लेकिन मैं जल्दी इसका ये है कि बड़ा सेफ और मुजरब नुस्खा दे रहा हूँ। और देसी आप शहद ले लें। शहद के अंदर थोड़ा 1 चम्मच छोटा जो होता है ना शहद, जो चाय वाला चम्मच, उसमें थोड़ी सी हल्की सी काली मिर्च डाल लें, थोड़ी सी। और वो इसको जिस तरह भी हो सकता है चटा दें। ये सुबह दोपहर शाम कर लेंगे इंशाल्लाह, डोंट वरी इट विल। अगर काली मिर्च नहीं भी डालें तब भी ठीक है। लेकिन शहद जो है एक सुबह दोपहर शाम को एक चम्मच इसको, छोटी आधी चम्मच से स्टार्ट करें, पूरी चम्मच भी दे सकते हैं, फर्स्ट क्लास। इसके चंद दिनों में आप देखेंगे खांसी खत्म हो जाएगी। बाकी इसकी जो खुराक है ना, उसके अंदर एक और इसके लिए बताने लगा हूँ, बहुत अच्छी चीज़ है। वो है इसकी जो खुराक देते हैं उसके अंदर थोड़े से शुरू करना है। वो कोकोनट ऑयल, ये नारियल का तेल है ना, वो डाल दें। अगर दूध पीता है, दूध में 1 चम्मच डाल दी, 2 चम्मच डाल दी। बॉडी वेट के हिसाब से हम लोग इंक्रीज करते जाते हैं। और ये कुत्ते बहुत ज़बरदस्त, एक तो शिकार में आप देखेंगे दौड़ भी इसको ऐसी लगेगी, हो जाएगी फर्स्ट क्लास, मज़ा आएगा। आप कहेंगे कमाल कर दिए डॉक्टर साहब ने। और दूसरा ये है कि जो एलर्जी के लिए सेफ सी एक ये शो भी कर रहा हूँ, या पता नहीं इसमें आती है या नहीं तस्वीर। ये है इसका नाम है कैस्टीन। कैस्टीन जो है ये एंटी एलर्जिक टैबलेट्स हैं। इसमें कोई छोटी छोटी टैबलेट्स होती हैं। ये आप इसको ये टैबलेट्स है। एक मैंने भी ली है। ये इंसानों के लिए एलर्जी की, कभी एलर्जी हो जाती है इंसान को, तो सेफ, बहुत सेफ और रिलीफ देगी इंशाल्लाह ताला उसको, खांसी में भी और ठीक हो जाएगा। दुआ भी करूँगा अल्लाह ताला फजल करेगा। ठीक है मेरी जान। और पूरे ज़फ़रबाल को सलाम। ये हमारे पुराने कॉलर भी हैं और बहुत
ये अक्सर भैंसों और गायों का पूछते रहते हैं, या बकरों का, दूसरा जानवरों का, रूमिनेंट्स का, लेकिन कुत्ते के बारे में आज इन्होंने पहली दफा ये मसला पेश किया है। तो मैंने इनके कुत्ते की तस्वीर भी लगा दी है। क्या याद करेंगे। तो पूरे जफरवाल को सलाम, फीमान अल्लाह। इस प्रोग्राम का इख्तिताम कुरान करीम सूरा अल-निसा की इस आयत के तर्जुमा पर कर रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अकड़ कर चलने वाले और घुमंड करने वाले को पसंद नहीं करता। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दुआओं में याद रखें। फीमान अल्लाह।